बोट को चला रहा हूँ, पता नहीं कैसे, बट मेरे को आज बहुत सही से चलाना है क्योंकि मेरे को मालूम नहीं है बोट का डायरेक्शन। बट मैं चला रहा हूँ कैसे भी। चलाने के बाद मैं जाऊँगा दूसरी लाइट पे। आज हम लोग ये घोड़े इसमें बैठे, एक बाबू था, उसकी वजह से मेरे को कैमरे पे बैठने नहीं मिला, तो कैमरे पे बैठने वाला था, बट कैसे भी मैंने टेडी बियर पे बैठा और मज़ा लिया अपना, और कैसे भी किया। अंकल बहुत फास्ट चला रहे, इसके लिए मज़ा आ रहा है। और देखो अंकल फास्ट चला रहे, चलो चला रहे, क्योंकि एक छोटा सा बाबू